ये कछुए बड़े हरामी हैं, जिनके आगे अगर आप कई कलर के जूते रख दोगे तो हर बार काले कलर के जूते ढूंढकर ही उन पर हमला करेगा। वैसे तो कछुए काफी धीमे होते हैं, लेकिन जब इन्हें काला रंग दिख जाता है तो इनकी अटैक की स्पीड कई गुना बढ़ जाती है। लोग कहते हैं कि ये कछुए कुछ लोगों के जैसे रेसिस्ट हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इनके ऐसा करने के पीछे ये चालाक रेवन और क्रो है। दरअसल जब कछुए अपने अंडे से बाहर निकलकर समुद्र की तरफ जाते हैं तो ये रेवन और क्रो इन पर हमला करके मार देते हैं, लेकिन जो कछुए इनके हमले से बच जाते हैं वो इनके जानी दुश्मन बन जाते हैं। इसलिए कछुए काले जूते को रेवन और क्रो समझकर हमला करते हैं, ना कि इन्हें काले रंग से कोई पर्सनल दुश्मनी है। वैसे आपको कौन सा रंग सबसे बेकार लगता है, नीचे कमेंट कीजिए।